नमस्कार, आप देख रहे हैं एवीएम न्यूज और मैं हूं आपके साथ पूजा खंडूरी। लोकसभा चुनाव पर जो वोट पड़े थे उनकी गिनती जारी है, जिसमें एनडीए, जी हां, भाजपा की अगुवाई वाला एनडीए आगे दिख रहा है। अगर बात करें एनडीए की तो वो 331 सीटों पर अभी बढ़त पर है, और वहीं अगर बात करें यूपीए की तो यूपीए 107 सीटों की बढ़त पर है, और अगर अन्य की हम बात करें तो वो 93 सीटों की बढ़त पर चल रहा है। लेकिन उससे पहले कुछ प्रमुख राज्यों के रुझानों के बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो सपा बसपा 20 सीटों पर आगे चल रही है, और भाजपा की अगर हम बात करें तो भाजपा और उसके सहयोगी 56 सीटों पर आगे चल रहे हैं। वहीं कांग्रेस की अगर हम बात करें तो वो मात्र 2 ही सीटों पर आगे चल रही है। बिहार की अगर बात करें तो बिहार में 22 सीटों पर एनडीए आगे दिख रही है। इसमें जेडीयू 12 जबकि भाजपा 10 सीटों पर आगे है। कांग्रेस और राजद 3 और 2 सीटों पर आगे चल रही है। मध्य प्रदेश के रुझानों पर अगर नजर डालें तो मध्य प्रदेश में हाल में सत्ता गंवाने के बावजूद भी भाजपा लोकसभा चुनाव में फिर भारी नजर आ रही है। यहां 27 सीटों पर वो आगे दिख रही है, जबकि कांग्रेस की सिर्फ 2 ही सीटों पर बढ़त है। छत्तीसगढ़ की अगर बात करें तो कांग्रेस की सत्ता वाले इस राज्य में मुकाबला कांटे का दिख रहा है। यहाँ भाजपा 6 तो कांग्रेस 5 सीटों पर आगे है। नजर डाल लेते हैं तेलंगाना पर, तो तेलंगाना में नतीजे उसी राह पर जा रहे हैं जिसकी संभावना जताई जा रही थी। जी हाँ, यहाँ सत्ताधारी तेलंगाना राष्ट्र समिति 13 सीटों पर आगे है, भाजपा 2 और कांग्रेस 1 सीट की बढ़त पर है। पश्चिम बंगाल जहाँ इस चुनाव में हिंसा के लिए चर्चित रहा, वहाँ भाजपा बढ़िया प्रदर्शन करती दिख रही है। यहाँ सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस 21 सीटों पर आगे है, तो भाजपा भी 17 सीटों पर बढ़त के साथ उसे टक्कर दे रही है। कांग्रेस को 3 सीटें पर ही बढ़त है। वहीं अगर बात करें देश के नॉर्थ ईस्ट रीजन की तो जी हाँ, बात कर लेते हैं असम की। असम में भाजपा और असम गण परिषद का गठबंधन 7 सीटों पर बढ़त में है। उधर कांग्रेस और उसके सहयोगी 5 सीटों पर आगे दिख रहे हैं। राजस्थान में भाजपा शानदार प्रदर्शन की तरफ बढ़ती दिख रही है, उसे 24 सीटों पर बढ़त हासिल है, जबकि कांग्रेस के लिए यह आंकड़ा महज 1 का है। कर्नाटक में भी भाजपा आगे है। यहाँ पार्टी और उसके सहयोगी 23 सीटों पर आगे दिख रहे हैं। सत्ताधारी जेडीएस कांग्रेस के लिए ये आंकड़ा महज 4 का है। तमिलनाडु की अगर बात करें तो दक्षिण भारत के इस राज्य से कांग्रेस के लिए अच्छी खबर है। यहाँ उसका डीएमके का गठबंधन 36 सीटों पर आगे है, तो एआईएडीएमके और भाजपा गठबंधन 2 सीटों की बढ़त में है। केरल, यहाँ कांग्रेस और उसके सहयोगी 19 सीटों पर आगे चल रहे हैं। वाम मोर्चे को 1 सीट पर बढ़त है, वहीं भाजपा का यहाँ खाता नहीं खुला है। गुजरात, भाजपा के सत्ता वाले इस राज्य में पार्टी 26 सीटों पर आगे है, वहीं कांग्रेस 0 पर है। महाराष्ट्र, यहाँ भाजपा और शिवसेना विपक्षी कांग्रेस और एनसीपी से कहीं आगे है। उन्हें 41 सीटों पर बढ़त है, जबकि कांग्रेस एनसीपी महज 6 सीटों पर ही दिख रहे हैं। उड़ीसा में सत्ताधारी बीजेडी और भाजपा में कांटे का मुकाबला है, जहां भाजपा 7 पर तो अन्य 14 और कांग्रेस 0 पर है। झारखंड, यहाँ भाजपा और उसके सहयोगी 12 सीटों पर आगे है, वहीं कांग्रेस और उसके सहयोगी 2 सीटों पर बढ़त में है और अन्य 0 पर है। हरियाणा, भाजपा के सत्ता वाले इस राज्य में पार्टी अच्छा प्रदर्शन कर रही है, वो 9 सीटों पर आगे है, तो कांग्रेस को सिर्फ 1 ही सीट पर बढ़त मिली है। पंजाब में कांग्रेस 9 सीटों पर आगे है, तो भाजपा और अकाली दल 3 सीटों की बढ़त पर है और 1 पर आम आदमी पार्टी आगे है। दिल्ली में भाजपा क्लीन स्वीप करती दिख रही है, 7 की 7 सीटों पर उसकी बढ़त है। तो ये कुछ प्रमुख राज्यों के अभी तक रुझान है। बाकी एनडीए को बहुमत मिल चुकी है और मोदी मैजिक चल चुका है। बाकी इस खबर में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए एवीएम न्यूज।